सर्दियों के मौसम में कई लोग सर्दी जुकाम और सबसे ज्यादा कफ की समस्या से परेशान नजर आते हैं। हालांकि कहा जाता है कि बुखार से कहीं ज्यादा कफ की समस्या हमें अधिक परेशान करती है, लेकिन आपने कभी सोचा है कि सर्दियों के मौसम में अधिकतर लोग कफ की समस्या से क्यों ग्रसित हो जाते हैं? अगर आप इससे अनजान हैं, तो आज हम आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे कि कफ होने की असली वजह क्या होती है और साथ ही आपको घरेलू नुस्खों से रूबरू भी करवाएंगे। सर्दी के मौसम में तापमान कम होता है, जिसके कारण बैक्टीरिया और वायरस अधिक समय तक जीवित रहते हैं। हालांकि आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सांस लेने और छींकने के कारण ये हवा के जरिए धीरे धीरे फैलना शुरू हो जाता है और अधिकतर लोग इस गंभीर बीमारी के संपर्क में बहुत जल्द आ जाते हैं। इसलिए इस मौसम में जितना हो सके इन बीमारियों से बचे रहें या फिर बाहर निकलते समय अपने फेस को कवर करना ना भूलें। आइए अब आपको बताते हैं कि इसके घरेलू उपाय क्या होते हैं। जी हाँ, आप इसके लिए पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। पुदीना एक औषधीय पत्ता माना जाता है क्योंकि इसमें मेंथॉल के तत्व मौजूद होते हैं जो आपके गले के लिए फायदेमंद साबित होते हैं, जो आपकी कफ की समस्या को चुटकियों में दूर भी करते हैं। इसके अलावा सर्दियों के मौसम में आप शहद का सेवन भी कर सकते हैं। ये सेहत के लिए काफी हद तक लाभदायक सिद्ध होती है क्योंकि शहद में एंटीबैक्टीरियल के तत्व मौजूद होते हैं। साथ ही आपको खांसी और कफ से राहत भी दिलाता है। इसके अलावा आप अदरक के रस में 1 चम्मच शहद को मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको कफ की समस्या से बहुत जल्द राहत भी मिलती है, साथ ही आप ठंड से भी बचे रहते हैं। हेल्थ डेस्क से रानी की रिपोर्ट।